दोस्तों नमस्कार, मैं सविता मिश्रा आप सभी के पसंदीदा चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम छोटे बच्चों के लिए कलर थेरेपी की एक श्रृंखला लेकर आप लोगों के सामने उपस्थित हूँ। आप इन्हें वीडियोस के माध्यम से अवश्य देखें और बीमारियों में इसका प्रयोग करें। आराम मिलने पर कमेंट बॉक्स के माध्यम से अपनी बातें अवश्य साझा करें। इस बीच जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं, जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और आप सभी उससे लाभान्वित होते रहें। दोस्तों कभी कभी जब हमारे छोटे छोटे बच्चे नौनिहाल बीमारियों से परेशान हो जाते हैं, छोटी छोटी बीमारियों से परेशान होते हैं, तो उनके साथ साथ घर में पूरा परिवार परेशान हो जाता है। ऐसे में अगर हम घर में बैठ कर के ही कुछ ऐसी चिकित्सा करें जिससे उन्हें भी लाभ हो और परिवार भी आराम से रहे, क्योंकि कभी कभी कड़ाके की धूप में बाहर निकलना, कड़ाके की ठंड में बाहर निकलना परिवार को भी और बच्चे को भी दोनों को प्रॉब्लम होती है। ऐसे में कलर थेरेपी के माध्यम से हम बहुत सारी बीमारियों का बड़े ही आसानी तरीके से उपाय कर सकते हैं और आराम प्राप्त कर सकते हैं। मौसम के उतार चढ़ाव में हम देखते हैं कि काफ़ी घरों में काफ़ी बच्चे सर्दी, बुखार, खांसी, जुकाम से पीड़ित रहते हैं। रो रो करके उनका बुरा हाल हो जाता है। पेरेंट्स भी परेशान हो जाते हैं कि ऐसे में क्या करें कि उन्हें जल्दी से राहत मिले, लेकिन कभी कभी इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, कभी कभी कम होता है। जब कम होता है तो लगभग एक दिन के अंतराल पर आराम मिल जाता है और कभी कभी ज़्यादा होता है तो दो दिन लग जाते हैं। और यह भी कहा जाता है कि अगर वायरल फीवर है तो 72 घंटे से पहले आराम नहीं मिलना है। ऐसे में कितनी समस्याएं होती हैं वह तो बच्चा जानता है और उसके माता पिता जानते हैं। यहाँ हम कलर थेरेपी के माध्यम से एक बहुत ही आसान तरीका अपनाते हैं। यहाँ हमें केवल स्केच पेन चाहिए, वो भी ऑरेंज कलर, नारंगी कलर का स्केच पेन चाहिए, और यहाँ हम 2 पॉइंट को कलर कर देंगे। बच्चा सोया रहता है और उस समय हम उसके हाथ में इस कलर का उपयोग करके इसके हाथ में हम लगा दें। यहाँ हमें अंगूठे के बाएं हाथ के अंगूठे में इस तरह से ऑरेंज कलर लगाना है। बाएं हाथ के अंगूठे में इस तरह से हमें 2 डॉट बना देनी है और यह कलर लगातार बच्चे के हाथ में लगा रहे। आप देखेंगे कि एक ही दिन में हमको काफ़ी अंतर महसूस होने लगेगा, और ज़्यादा इन्फेक्शन है तो 2 दिन के बाद हमें थोड़ा आराम मिलता है। लेकिन आप इस कलर को अवश्य लगाएं, क्योंकि ये कहा जाता है कि एक्यूप्रेशर एक सरल एवं सहज उपचार पद्धति है। यहाँ हम केवल कलर के माध्यम से छोटी छोटी बीमारियों को दूर कर सकते हैं। मन मानने को तैयार नहीं होता कि क्या ऑरेंज कलर का उपयोग करके हम सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार से जो इतनी पीड़ित हैं वो आसानी से दूर हो सकता है। दोस्तों इसे तो आप ही बताएंगे, क्योंकि जब आप इससे लाभ प्राप्त करेंगे, इसलिए आप इसे अवश्य लगाएं और लाभ प्राप्त करें। एक्यूप्रेशर एक सरल एवं सहज उपचार पद्धति है। एक्यूप्रेशर अपनाएं, स्वस्थ जीवन बिताएं। नमस्कार, धन्यवाद।